विशिष्ट श्रमिक नेता स्वर्गत कानाईचरण माइती स्मृति में ओडिशा निर्माण श्रमिक संघ CITU भोगराई शाखा पक्षर रविवार एक विशाल रक्तदान शिविर अनुष्ठित हो जाइछि। जलसोरिया पान मार्केट स्थित बीरकुली सेवा सदन में अनुष्ठित रक्तदान शिविर में 265 जन व्यक्ति स्वेच्छाकृत भाव रक्तदान देखा मिलता। एने आयोजित स्मृतिचारण सभा को ओडिशा निर्माण श्रमिक संघ भोगराई शाखा CITU सभापति अधीर गिरी गोस्वामी अध्यक्षता करथिबा बेले मुख्य अतिथि भोगराई गोष्ठी उन्नयन अधिकारी शंकर पट्टनायक जोगदे कार्यक्रम को उद्घाटन करने सहित रक्तदानर आवश्यकता संपर्क में बखाणी थे। मुख्य वक्ता बालेश्वर रक्तदाता संघर सभापति कमल चक्रवर्ती जोगदे थालेसेमिया शिशु मानक पई स्वेच्छाकृत भाव रक्तदान करने को आह्वान देते। सम्मानित अतिथि सेवा सदन संपादक गोपाल चंद्र साहू जोगदे रक्तदान एक महत दान बोली मत व्यक्त करते। एसहित स्वर्गत माइती व्यक्तित्व और परोपकारिता संपर्क में अतिथि माने बखाणी थे। ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସେବା ସଦନର ସହ ସମ୍ପାଦକ ବ୍ରଜଗୋପାଳ ଦାସ, ଜଳେଶ୍ୱରପୁର ଗୋଷ୍ଠୀ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକେନ୍ଦ୍ରର ଜନସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଅଧିକାରୀ ଡାକ୍ତର ଉତ୍ତର କୁମାର ଦଣ୍ଡପାଟ, ସମାଜସେବୀ ଶ୍ରୀକୁମାର ଘୋଷ ପ୍ରମୁଖ ଯୋଗଦେଇ ସ୍ୱର୍ଗତ ମାଇତୀଙ୍କ ବହୁମୁଖୀ ପ୍ରତିଭାର ସ୍ମୃତିଚାରଣ କରିଥିଲେ। ସ୍ୱର୍ଗତ ମାଇତୀଙ୍କ ପୁତ୍ର ତଥା ଶାଖା ସମ୍ପାଦକ ଜଗନ୍ନାଥ ମାଇତି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଅର୍ପଣ କରିଥିଲେ। एथिरे प्रमोद बेहेरा, रमेश चंद्र बारिक, सावित्री पात्र, राधाश्याम दास, नन्नीगोपाल नंदी प्रमुख सहयोग करते। कमल चक्रवर्ती सभापति बालेश्वर जिला रक्तदाता संघ। रक्तदाता संघ तर भोगराई तरफ रेकर्ड सृष्टि रक्तदाता दान होती कौन कह के उत्साहित आम चाहूँ प्रत्येक परिवार जड़े रक्तदाता हूँ एवं आम जिले में रक्तर कौन से अभाव देखा नदू एवं सही कार्यक्रम को लेकर आम जिला रक्तदाता संघ पक्षर विभिन्न ब्लॉक कमिटी मान संगठित करूँ एवं ब्लॉक जो ऑर्गेनाइजर माने मु आज धन्यवाद देवी भोगराई आमर जो ब्लॉक कमिटी को एवं विशेषकर बेसी कृतज्ञता जनइबी मो निर्माण श्रमिक संघ CITU जो भोगराई शाखा को से माने आज स्वर्गत जगन्नाथ माइती जो कान्हई माइती जो श्राद्ध दिवस को एक पवित्र कार्य भाव कि व्यवहार कर सुपुत्र जगन्नाथ माइती ए दिगरे कि सहयोग कर विशेषकर आज 265 यूनिट रक्त भोगराई भली जगार जो संग्रह होती भोगराई समस्त जनसाधारण को जो मैंने रक्तदाता साजिकी जीवनदाता होती धन्यवाद जनइबी, कृतज्ञता जनइबी और समस्त को अभिवादन जनइबी। अधीर गिरी गोस्वामी भोगराई और निर्माण श्रमिक संघर सभापति रेकर्ड सृष्टि रक्तदान निर्माण श्रमिक पक्षर आपण निज रेकर्ड को जब निजे भविष्य भांगे जहाँ आशा कर उत्साहित ना उत्साहित तो निश्चित तब कि आम आशा थिला निहाती ना विगत 4 वर्ष धरिकी ए वर्ष को लेकिन 4 वर्ष आम रक्तदान शिविर ये आयोजन कलु निर्माण श्रमिक पक्षर। तो चलित वर्ष आम लक्ष्य थिला अंततः 300 आम क्रॉस करिया तथापि 265 एथरे आम खुशी जो दिवा। तो ये गोटे रक्तदान पुण्यदान रक्तदान महदान ता सहित ये गोटे अदृश्य सेवा पाई प्रযোज्य जे कहा रक्त किए कौ जगार जीवन पाऊँगी इटा गोटे आश्चर्य कथा एवं एथिरे आम समस्ते खुशी समस्त जनसाधारण खुशी एवं आम जो भोगराईर जो आम निर्माण श्रमिक संघ से मध्य जो सचेतनता सृष्टि करी आज ये सफल जगह को आम पहुँची पार्चे एथिरे आम बहुत बहुत खुशी एवं भोगराई निर्माण श्रमिक पक्ष तरफ संग्रामी अभिनंदन आम भोगराईवासी को जनाऊँ। आगामी रक्तदाता जो बालासोर जिला कमिटी से पक्ष आम संबर्धित हवा सहित आगामी को आहरी चूड़ांत रेकर्ड को केमती करें निर्माण श्रमिक संघ पक्षर गोटे प्रभाव तैयारी करने सचेतनता बाबद यह हूँ मोर आशा और आकांक्षा। बालेश्वर जिला भोगराई स्वरित सपन पंडा रिपोर्ट GTV ओडिया।